अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। 150 रुपए में आपको मक्का तो सलेंसर देने जा रहा है। 150 रुपए में सलेंसर नवे साल की जंबो ऑफर लगा दी है सलेंसरों के ऊपर। तो 150 रुपए में आपको मिनी सलेंसर मिलने जा रहा है कि बंदा कहना यार शोर शराबा करना है, जो नवा साल आ गया है, अल्लाह गुल्ला करना है, ये सलेंसर भी आ गया हमारे पास 150 रुपए में। अगर ये बड़ा लेना है तो ये 950 रुपए में। अगर होंडा का जेनवन लेना है ये चलता थे 1950 रुपए में। अगर एलडी का लेना है तो 1450 रुपए में। ये नए साल की ऑफर मक्काटो ने लगा दिया है। राब्ता करना है तो 0305 49 822। दुकान का विजिट करना है तो शादरा मेट्रोपा स्टेशन, उसके साथ ही नीचे रोड पे फरकाबाद चौक में मिल जाएगा। अगर ऑनलाइन मंगाना होगा तो ऑनलाइन भी एबिलिटी हो जाएगा।